नमस्कार। खांसी के लिए अचूक नुस्खा, देहाती चिकित्सा। हरसिंगार का पत्ता लावें आधा किलो, उसमें 4 किलो पानी देकर उबाल करके 2 किलो रह जाए तो उसका जो है काढ़ा 100 ग्राम सुबह शाम पिएं। उसमें तुलसी का पत्ता भी दे सकते हैं काढ़ा बनाने में। और त्रिकुटा किसको कहता है? सोंठ मरीच पीपल। त्रिकुटा लाएंगे आप 100 ग्राम और उसी में जो है चूर करके शुद्ध सुहागा दे देंगे 50 ग्राम। तवा पर भून लेंगे सुहागा को। इसमें चारों को कूट करके 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम जो है शहद के साथ खाएं या घी के गौ घी के साथ सेवन करें। गर्म जल का सेवन करें, रोटी खाएं। यह बहुत अचूक फार्मूला दिया, ये चुकेगा नहीं। जय भारत, जय हिंद। नया खोखी वाले के लिए धन्यवाद।